नमस्कार, मैं हूँ शिवानी और मेरे YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस हेल्थ वीडियो में हम आपको खांसी दूर करने के घरेलू उपाय बताएंगे, जिन्हें अपनाकर आप खांसी की प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। कफ एक बहुत ही कॉमन हेल्थ प्रॉब्लम है और ये हर किसी को हो सकती है। जब गले या गले के ऊपरी वायुमार्ग में कोई रुकावट या अड़चन आती है, तब हमारा दिमाग उस रुकावट को बाहर करने के लिए बॉडी में खांसी करता है। खांसी किसी वायरल इन्फेक्शन, सर्दी जुकाम, फ्लू, स्मोकिंग या किसी अदर हेल्थ प्रॉब्लम जैसे दमा, टीबी या लंग कैंसर के कारण भी हो सकती है। इसलिए अगर ज्यादा दिन खांसी रहती है तो डॉक्टर को जरूर दिखाएं। कफ के कारण गले में खराश, सीने में दर्द और कंजेशन भी होता है। फ्रेंड्स, अत्यधिक कफ सिरप का प्रयोग करने की बजाय आप कुछ घरेलू उपचारों को अपनाकर भी खांसी को ठीक कर सकते हैं। हल्दी खांसी को दूर करने की सबसे कारगर आयुर्वेदिक औषधि है। आधे कप पानी को उबाल लें। अब इसमें 1 चम्मच हल्दी का पाउडर और 1 चम्मच काली मिर्च का पाउडर मिला दें। आप इसमें दालचीनी भी मिला सकते हैं। अब इसे 2 से 3 मिनट तक उबालें। उबलने के बाद इसमें 1 चम्मच शहद मिला लें। फिर इसका रोज सेवन करें जब तक कि कंडीशन इम्प्रूव नहीं होती। इसके अलावा आप हल्दी की हर्बल टी का भी सेवन कर सकते हैं। 1 कप पानी में 1 चम्मच हल्दी पाउडर और 1 चम्मच अजवाइन मिला। अब इसे तब तक उबालें जब तक कि यह आधा कप ना रह जाए। फिर इसमें थोड़ा सा शहद मिला दें और रोज 2 से 3 बार सेवन करें। इससे खांसी जल्दी ठीक हो जाती है। अदरक भी खांसी के इलाज के लिए काफी प्रचलित आयुर्वेदिक औषधि है। अदरक के छोटे छोटे टुकड़े काटकर उन्हें पीस लें। अब इन्हें 1 कप पानी में डालकर 10 मिनट के लिए उबालें। इस हर्बल सॉल्यूशन को दिन में 3 बार सेवन करें। इससे गले की खराश, नॉन स्टॉप खांसी और नाक का बंद होना ठीक होता है। आप इसमें थोड़ा सा नींबू का रस और 1 चम्मच शहद भी मिला सकते हैं। इसका प्रयोग करने का एक और तरीका है कि अदरक के टुकड़े को दिन भर मुंह में रखकर चिंगम की तरह चबाते रहें। उससे भी खांसी में फर्क पड़ता है। जायफल, पुष्कर मूल, काली मिर्च, पीपल बराबर मात्रा में लेकर बारीक चूर्ण बना लें। फिर इस चूर्ण को 3-3 ग्राम लेकर शहद में मिलाकर सुबह शाम सेवन करें। इससे खांसी दूर हो जाती है। 2 चम्मच सौंफ और 2 चम्मच अजवाइन को 500 मिलीलीटर पानी में उबालकर इसमें 2 चम्मच शहद मिलाकर हर घंटे में 3 चम्मच रोगी को पिलाने से खांसी में लाभ मिलता है। इसके अलावा सूखी खांसी में सौंफ मुंह में रखकर चबाते रहने से खांसी दूर होती है। 5 ग्राम शहद में 2-3 बूंद लहसुन का रस मिलाकर बच्चे को चटाने से खांसी दूर होती है। इसके अलावा थोड़ी सी फिटकरी को तवे पर भूनकर पीस लें। फिर 1 चुटकी फिटकरी को शहद के साथ दिन में 3 बार चटाने से खांसी में लाभ मिलता है। इसके अलावा 4 से 6 लौंग को पीसकर शहद के साथ दिन में बच्चे को 3 से 4 बार चटाने से खांसी में आराम मिलता है। इसके साथ साथ फ्रेंड्स, जब भी आपको खांसी हो तो अपने खान पान में भी परहेज करें। ज्यादा तला व मिर्च मसाले वाला खाना ना खाएं। ठंडे व खट्टे फलों का सेवन ना करें। घी के खाने पर तुरंत पानी ना पिएं। खांसी के रोगी को प्रतिदिन भोजन करने के 1 घंटे बाद पानी पीने की आदत डालनी चाहिए। इससे खांसी से बचाव के साथ साथ पाचन शक्ति भी मजबूत होती है। तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ आसान से घरेलू उपाय और परहेज, जिन्हें फॉलो करके आप खांसी की समस्या को बिना दवाइयों का सेवन करे ठीक कर सकते हैं। तो अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर कर दीजिए। और अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं एक और नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।